हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे खांसी होने पर आप अजवाइन का कैसे प्रयोग कर सकते हैं और खांसी की समस्या को दूर करने के लिए ये प्रयोग काफ़ी कारगर है। तो फ्रेंड्स, अगर खांसी रेगुलर ही चलती है और रात भर अगर खांसी चलती रहती है तो ये प्रयोग काफ़ी कारगर है। 1 चम्मच आपको अजवाइन लेना है और अजवाइन खाकर आप ऊपर से गर्म पानी पी लीजिए। इससे आपकी खांसी आना बंद हो जाएगी। अगर रात भर कुछ लोगों को खांसी चलती रहती है तो इस तरीके की समस्या में भी ये प्रयोग काफ़ी कारगर है। इसको आप पान में डालकर भी खा सकते हैं। तो पान में अजवाइन डालकर खाने से भी रात में आने वाली जो चलने वाली खांसी है वो बंद हो जाती है। तो फ्रेंड्स, काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। जब भी आपको खांसी रेगुलरली अगर चलती रहती है तो आप अजवाइन का सेवन कर सकते हैं। उस समय ये आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को जरूर ऑन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।